चमोली उत्तराखंड में भीषण गर्मी के बाद बारिश का असर देखने को मिल रहा है। थराली इलाके में गुरुवार को हुई मूसलाधार बारिश ने खलबली मचा दी। भारी बारिश के कारण गदेरे से मलबा आ पहुंचा, जिससे 2 वाहन उसकी चपेट में आ गए। एक आल्टो कार और एक स्कॉर्पियो मलबे में बुरी तरह दब गए। आपदा की जानकारी मिलते ही प्रशासन की टीम एक्टिव हुई। राहत और बचाव कार्य शुरू कर दिया गया है।